ये है राजा सिंह रॉय, ये रॉय भी हैं, ठीक है। और ये रिपेयर कर रहे हैं एलईडी बल्ब। आप क्या कर रहे हैं बताएंगे क्या? मैं एलईडी बल्ब रिपेयर कर रहा हूँ और मुझे इसके दिन के 2000 रुपये मिलते हैं। आप करना चाहेंगे क्या? क्या मतलब, एक बल्ब रिपेयर करने के 2000 मिल सकते हैं? नहीं सर, मतलब पूरे दिन में जितने भी हो जाए। तो कितने बल्ब रिपेयर कर देते हैं? मैं 500 लगभग कर देता हूँ रिपेयर। 500 बल्ब। देखिए ये महाशय 500 बल्ब रिपेयर कर देते हैं। 500 बल्ब का मतलब है, आप समझ सकते हैं, छोटे से गांव का बड़ा मतलब एक बड़ा प्रोडक्शन हो गया।